ये बताइए आकाश, तुमने ट्रीटमेंट लिया है, ये तो तुम मतलब ऐसे माँ के पेट से ही मतलब थोड़े बीमार हो, तो तुम जब हमारे पास आए कहाँ कहाँ दर्द था आने से पहले? पूरे शरीर में। हाँ, पूरे शरीर में था या ये कंधे में और इनमें था? इसमें ज़्यादा है। हाँ। तो अब ये हाथ वगैरह ये इसमें काफ़ी आराम लगा आपको? पक्का? हाँ, मम्मी के ये सामने सर, झूठ तो नहीं बोल रहे सर ये हैं? इसका पैर और हाँ वो मैंने देख लिया, इनका देख लिया, थोड़ा दर्द आ रहा, बता